तो दोस्तों स्वागत है आपका एक बार फिर से मेरे यूट्यूब चैनल पर। तो दोस्तों आज का वीडियो बहुत ही इंपॉर्टेंट होने वाला है, पूरा वीडियो देखना। और अगर आपके पास किया कैरेंस है, कोई भी मॉडल हो इसका, तो आप ये वीडियो देखिए, या फिर ख़रीदने के लिए सोच रहे हैं तब भी ये वीडियो देखिए। तो दोस्तों टाइटल आपने पढ़ लिया होगा, जब हम गाड़ी चलाते हैं तो डबल बीप वाला जो साउंड है, अलर्ट ही क्यों आता है, ये साउंड क्यों आता है। तो दोस्तों इधर जो है, सबसे पहले तो बता दूं, मैंने इसके लिए काफ़ी पता लगाया, लेकिन मुझे कुछ जो है सही इन्फॉर्मेशन पता नहीं लगी। फिर बहुत रिसर्च के बाद मुझको कुछ पता लगा है, और इधर मैं बोलना चाहूँगा, अगर आपको भी कुछ पता है तो आप मुझे कमेंट ज़रूर करना। और ये भी कमेंट करना कि आपकी गाड़ी में भी साउंड आता है जब आप गाड़ी चलाते हैं। तो दोस्तों मैं काफ़ी परेशान हुआ, मैंने काफ़ी देखा भाई, इसका जो इंस्ट्रूमेंटल क्लस्टर है, ये डिस्प्ले, इसमें भी चेक किया, काफ़ी फंक्शन वगैरह देखे, कहीं मुझे इसका पता नहीं लगा। तो मैंने बोला भाई ये डबल बीप का ये क्यों आता है, बेल्ट भी लगाया है, सब कुछ है, और बीच बीच में मतलब रेगुलर भी नहीं देता, बीच बीच में देता, जब हम गाड़ी चलाते हैं 2 बीप देता है। अब दोस्तों मैंने काफ़ी इसमें रिसर्च करी, तो मुझको ये पता लगा कि ये जो है हमको अलर्ट देता है। अब अलर्ट किस चीज़ से, जैसे कि आजू बाजू या जो है आजू बाजू या सामने कुछ जो है, जैसे कि हॉस्पिटल हो गया, कॉलेज हो गया, स्कूल हो गया, ये जब आने वाला रहता है या कई बार आ भी चुका रहता है, तो गाड़ी ये बीप बजा के ये बताती है कि भाई आगे आपको गाड़ी स्लो करनी है और थोड़ा ध्यान से चलाना है, और बिलो 30 मतलब 30 आपकी जो स्पीड है ना, वो 30 के अंदर होना चाहिए। गाड़ी का एक ही सिग्नल होता है, मतलब गाड़ी आपको ध्यान से चलाना है। आगे हॉस्पिटल है, स्कूल है, बच्चे हो सकते हैं उधर से जा रहे हों, कॉलेज है, या कोई ऐसी चीज़ है जहाँ पर गाड़ी हमको स्लो करनी है, या कोई हम्प है, ऐसा भी हो सकता है, कोई हम्प है, या कुछ आगे जो है कुछ कोई पुलिया वगैरह जो भी है, आपका पुल वगैरह है, कुछ हम्प है, ऐसा है, तो उसमें क्या करना है कि गाड़ी आपको स्लो करना है। ये गाड़ी जो है हमको बीप बजा के अलर्ट करती है। अब आप ये मुझसे बोलेंगे कि भाई ये मैं कैसे बोल सकता हूँ, मुझको कैसे पता लगा। तो देखिए कंफर्म तो नहीं है, मैं अभी फिर से बोल रहा हूँ, आप मुझे बताइए, अगर आपको कुछ पता है तो मुझे कमेंट करके बताइए, मैं फिर से एक वीडियो बनाऊंगा। तो दोस्तों क्या है कि किया कैरेंस का जो अपर मॉडल आता है, सबसे टॉप मॉडल लग्जरी जो आता है, तो उसमें ये फीचर है, मेन फीचर जो काम का उसमें है। उसमें क्या होता है दोस्तों, जो मैंने सुना है, उसमें क्या होता है कि ये आपको बीप तो बजाएगा ही, डबल साउंड देगा, और इधर डिस्प्ले में जो आपका इंस्ट्रूमेंटल क्लस्टर जो है, इधर आपको बताएगा भी कि भाई आपको 30 के अंदर जो है गाड़ी चलानी है, स्पीड करनी है। लेकिन इनमें नहीं बताएगा, जो लोअर मॉडल हैं, जो इसका जो अपर मॉडल है, उससे जो नीचे वाले मॉडल है, उनमें नहीं बताएगा। लेकिन ये बीप जो है देता है। हालांकि ये बीप क्यों देता है, या तो डिस्प्ले में भी शो होना चाहिए मेरे ख्याल से, या तो ये बीप को भी बंद कर दो। कई लोग कंफ्यूज होते हैं कि भाई टू टू क्यों आ रहा है, कोई एरर है, क्या है। तो मुझे ये समझ में आया, आप भी चेक करना, जब कोई हॉस्पिटल, स्कूल, कॉलेज, या कोई हम्प वगैरह, बड़ा हम्प वगैरह है, जब भी आने वाला होता है, कई बार तो आ भी जाता है, तब ये बीप देता है। तब ये बीप आपको जो है सुनाई देती है, और इसका मतलब क्या है कि आप अलर्ट हो जाए, आपकी स्पीड ज़्यादा नहीं होना चाहिए, आपकी स्पीड 30 के अंदर होना चाहिए। तो ये भाई ये शो करता है। मैंने काफ़ी रिसर्च करने के बाद दोस्तों ये चीज़ मुझको पता लगी। आप भी बताइए कि आपके पास कौन सा मॉडल है, कमेंट करिएगा कि आपको भी भाई ये डबल बीप सुनाई देता है, और कहीं भी फीचर ये ऑफ करने का दोस्तों मतलब ये सिस्टम नहीं है, कहीं पर भी ऑप्शन में जाके इसको ऑफ नहीं कर सकते। अभी तक तो मैंने यही देखा। तो ये चीज़ जो है बड़ी जो है मतलब एक सोचने वाली चीज़ है, कई लोग को पता नहीं है इसकी, शायद मेरे ख्याल से मैनुअल में भी नहीं लिखा है, और लिखा हो तो पता नहीं, मैंने तो जो जल्दी जल्दी पढ़ी थी तो उसमें मुझे कहीं दिखाई नहीं दिया। तो ये फीचर अपर मॉडल का है, उसमें आपका पूरा मतलब डिस्प्ले में इधर भी शो होगा कि भाई ये जो है इधर पर आपको साइन भी देगा, स्कूल है, मंदिर है, और आपको ये बोलेगा कि 30 के अंदर रखना है, लेकिन अपर मॉडल में। लेकिन इसमें पता नहीं क्या है, तो कुछ जीपीएस सिस्टम से क्या ही ट्रैक कर लेता है। अब इसमें कहाँ जीपीएस लगा है ये मुझे पता नहीं, लेकिन जो मेरी रिसर्च थी दोस्तों, वो मैंने आपको वीडियो जो है बना के बताया। क्योंकि भाई जैसे मैं परेशान हूँ, वैसे ही हो सकता है कि कई लोगों के पास ये मॉडल है, या इसके लोअर मॉडल में भी शायद आता है, तो पता नहीं। लेकिन मेरे पास तो ग्रेविटी है, इसमें तो ऐसा ही होता है, जब हम गाड़ी चलाते हैं बीच में बीप देता है। तो आप देखना, अब आज से आप देखना कि साइड में क्या है, कोई मंदिर है, कोई कॉलेज है, कोई स्कूल है, कोई गुरुद्वारा है, कोई चर्च है उसमें भी, या कोई जो है हम्प वगैरह है, तो ये आजू बाजू आप देखना, या कोई ऐसी मतलब कोई फैक्ट्री वगैरह है जहाँ भीड़ भाड़ रहती है, तो इसका जो है मतलब रहता है कि भाई आप अलर्ट हो जाइए, इधर पर गाड़ी आपको ध्यान से और स्लो चलानी है। इसलिए जब हम गाड़ी चलाते हैं तो बीप जो ही देता है। तो दोस्तों यही था वीडियो। आप बताइए कि
जो मैंने आपको इन्फॉर्मेशन दी है वो पसंद आई कि नहीं, और पसंद आई और मेरी इन्फॉर्मेशन सही है तो कमेंट करना और चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करना, क्योंकि मेरे पास किया कैरेंस का ग्रेविटी मॉडल है डीजल वाला। इसको लेकर बहुत सारी वीडियो बनाता हूँ और भी दूसरी कारों को लेकर भी बनाता हूँ, तो आप चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। और इधर एक और बात, आपका कोई एक्सपीरियंस है, आप मेरे साथ शेयर करना चाहते हैं, वीडियो बनवाना चाहते हैं गाड़ी का, कोई इसमें पैसे वगैरह नहीं है, फ्री में बनाऊँगा। तो कुछ आप वीडियो बनाना चाहते हैं, कुछ कोई भी गाड़ी है उसका एक्सपीरियंस शेयर करना चाहते हैं, तो मुझे कमेंट करिए या मुझे मेल करिए। तो एक वीडियो बनाएंगे जिससे कि भाई लोगों की हेल्प हो सके। मेरा कुछ मोटिव ऐसा भी रहता है दोस्तों कि लोगों की हेल्प हो जाए। अगर मेरे वीडियो से किसी की हेल्प हो जाए तो इसमें बुरा क्या है। तो दोस्तों इधर वीडियो खत्म होता है। वीडियो पसंद है वीडियो को लाइक करिए, और इस टाइप से वीडियो देखना है तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। और यहाँ तक वीडियो देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद।